नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube चैनल पर बहुत बहुत ज़्यादा स्वागत है। आप इस वीडियो में शुरू से लेकर एंड तक जरूर बने रहेगा और मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए, क्योंकि गाइज मैं इस चैनल पर टिकटॉक से रिलेटेड कुछ इंटरेस्टिंग न्यूज़ को कवर करता हूँ। या गाइज अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक तो जरूर कर दीजिएगा। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आए। तो चलिए गाइज इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मिस्टर फैजू एंड जन्नत जुमैर के न्यू सॉन्ग जो अभी फिलहाल में ही लॉन्च होने वाला है, जिसका नाम है एरोप्लेन। बता दूं कि ये गाना एक कवर सॉन्ग है और इस गाने को अब रिलीज होने में कुछ ही समय बाकी है। इसी के रिगार्डिंग मिस्टर फैजू और जन्नत जुमैर ने अपने इंस्टाग्राम में एक बड़ा सा अपडेट दिया है और ये गाना अब कल रिलीज होगा और ये गाना 12 बजे के करीब लगभग में रिलीज होगा। इसी के रिगार्डिंग में मिस्टर फैजू ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट में एक स्टोरी शेयर की है, तो आप उस स्टोरी को देख लीजिए। तो या गाइज आपको ये गाना का छोटा सा पार्ट कैसा लगा, आप प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट स्टोरी की ओर। तो हमारा अगला स्टोरी है मंजुल खट्टर के बारे में। तो मंजुल खट्टर अपने टिकटॉक अकाउंट पर लगभग 13.3 मिलियन फैन फॉलोअर को पार कर चुके हैं। उसी के रिगार्डिंग मंजुल खट्टर ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट में एक स्टोरी शेयर की थी, जैसा कि आपको स्क्रीनशॉट में देखने को मिलेगा। और इसमें लिखा था, थैंक यू सो मच गाइज फॉर 13.3 million fame on TikTok. It turned 13.2 yesterday and 13.3 today. You so much for all the support guys. तो या गाइज many congratulations to मंजुल खट्टर for his 13.3 million fame on TikTok. अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट स्टोरी की ओर। तो हमारा अगला स्टोरी है अरिस्फा खान के बारे में। तो कल अरिस्फा खान ने इंस्टाग्राम अकाउंट में एक स्टोरी शेयर की और उन्होंने अपने लोगों से गुजारिश की कि अगर आपके सामने कोई गरीब देखने को मिल रहा है या कुत्ता कोई भी जानवर आपको देखने को मिल रहा है तो प्लीज उसे आप खाना दीजिए। उन्होंने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि देश का हाल आप लोग जान ही रहे हैं कि जो लोग जहां पर है वहीं पर है और गांव घर से लोग शहरों में कमाने जाते हैं और वो लोगों को खाना नहीं मिल रहा है। उसी के रिगार्डिंग अरिस्फा खान ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट में एक स्टोरी शेयर की, तो आप उस स्टोरी को देख लीजिए। तो मैं उस स्टोरी को प्ले कर दे रहा हूँ। हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। मैं ये स्टोरी इसलिए बना रही हूँ बिकॉज मुझे आप सबसे कहना था कि आपके घर के बाहर, आपके बिल्डिंग के नीचे एनिमल्स हो, डॉग्स हो, कैट्स हो, तो प्लीज़ उनको खाना दे दीजिए। एंड नीचे अगर आपको कोई गरीब दिख रहे हैं तो प्लीज़ उनके लिए खाना रख के ही चले जाइए दूर से ही। मैं भी वही काम कर रही हूँ बिकॉज आपको पता है अभी कोई बाहर जा नहीं सकता, तो बहुत सारे एनिमल भूखे रह रहे हैं, तो उन लोगों को खाना देने के लिए कोई है नहीं। तो प्लीज़ मेरा आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप सबसे हो पाता है तो प्लीज़ आप लोग एनिमल्स को और जो गरीब नीचे बैठे रहते हैं खाने के लिए, प्लीज़ उनको खाना दे दीजिए। बस इतनी सी रिक्वेस्ट है, मैं भी कर रही हूँ मुझसे जितना हो रहा है। प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग भी करिए, उन लोगों की हेल्प बहुत अच्छा होगा। थैंक यू सो मच। तो या गाइज अरिस्फा खान ने जो कहा वो बिल्कुल सही कहा। अगर आपको भी कोई भूखा देखने को मिले तो आप प्लीज उसे हो सके जितना आप उसे खाना दे सके उसे दे दे। तो अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट स्टोरी की ओर। तो अब हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं अदनान के बारे में। तो अदनान ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट में एक अपने फैन को या कहें उनके व्यूअर को एक बड़ा सा अपडेट दिया है कि वे अपना खुद का एक यूट्यूब चैनल ओपन कर रहे हैं और कर चुके हैं। जी हाँ गाइज, उसका पोस्टर भी जो उनका अदनान 07 जो भी उनका अकाउंट का नाम है उसका आपको फोटो देखने को मिल रहा होगा। जी हाँ गाइज, इसी नाम से आप अगर यूट्यूब पर सर्च करते हैं तो अदनान 07 का आपको यूट्यूब अकाउंट देखने को मिलेगा। तो उन्होंने अपने इंस्टाग्राम में ऑफिशियली बोला है कि उनका एक नया यूट्यूब चैनल खोल रहा है और खुल चुका है। मैं उस स्टोरी को आपको प्ले करके दिखा दे रहा हूँ। फाइनली जो बताना था मैंने पोस्ट कर दिया है, मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल खुल चुका है। तो जो नहीं देखे जल्दी से आके स्वाइप अप करे, सब्सक्राइब करे और हर जगह शेयर करे। फ्राइडे को फर्स्ट वीडियो आने वाली है, स्टे ट्यून, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। अब यूट्यूब पे मचाएंगे। तो या गाइज आप यूट्यूब पर जल्दी जाइए और सर्च कीजिए अदनान 07, आपका उनका अकाउंट देखने को मिलेगा। मैं उनके अकाउंट को सब्सक्राइब कर रख लिया हूं। तो आज के लिए गाइज बस इतना ही। अगर आप टिकटॉक से रिलेटेड कुछ इंटरेस्टिंग न्यूज देखना पसंद करते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और मैं इससे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि मेरे चैनल को प्लीज़ यार शेयर कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, जो करना है कीजिए, बस इस वीडियो को फैला दीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और टॉपिक के ऊपर। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय और टाटा।